मैं 30 वाला हूँ रे। शुरुआत में हीरो बनाता हूँ, फिर धीरे धीरे अंदर से खाली कर देता हूँ। समझ भी नहीं आता कब काबू छूट गया। मैं ठंडा ड्रिंक हूँ, पल भर में ताजगी देता हूँ, लेकिन अंदर से सिर्फ मीठा झटका हूँ। आदत बन जाऊँ तो शरीर चुपचाप कीमत चुकाता है। मैं दूध हूँ, हर दिन ताकत देता हूँ, पर जब नजरअंदाज किया जाता हूँ तब कमजोरी चुपचाप बढ़ती है। मेरी आदत ही असली फर्क बनाती है। मैं फ्रिज हूँ री, मैं तुम्हारी सारी चीजें ठंडी करता हूँ री। तो लाइक सब्सक्राइब क्यों नहीं करते री?